रहेंगे आई साउंड वर्ड। आई का फोनिक साउंड होता है ई, जैसे यहाँ पर है लिप। एल का फोनिक साउंड हो जाएगा ल। आई का ई ली। पी का प लिप। उसी तरीके से डिप, जिप, सिप, डिग, बिग, विग, पिग, पिन, बिन, टिन, फिन, फिट, पिट, सिट, बिट, किड, लिड, हिड, डिड, फिक्स, सिक्स, मिक्स, पिक्स, हिम, डिम, सिम, रिम, रिप, फिप, निप, बिट, विन, सिन, बिट,